तुम्हें सताऊंगा नहीं, तोड़ दूंगा हर नाता उस खुदा से, उसकी दहलीज पर भी कभी जाऊंगा नहीं। मुझे सुनने वाले मुकर्रर मुकर्रर कहते रहें बेशक लाख बार, तुम्हारी कसम मैं इस नज़्म को दोबारा सुनाऊंगा नहीं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और धीरे धीरे ख़त्म कर दूंगा हंसना बोलना और खुद को भी मैं, जिस तरह तू सोच भी नहीं सकती मैं उस तरह भी खुद को मार सकती हूँ। आज हवाओं में कुछ अलग सी बात नजर आती है, मैं जब चांद को देखता हूँ मुझे वो रात नजर आती है। खैर पाना चाहता हूँ तुम्हें जिंदगी भर के लिए, पर क्या करूँ तुम्हारे बाप को मेरी जात नजर आती है। ये तुम्हारी जुल्फें आंखों पर आती हुई अच्छी नहीं लगती, इन्हें हाथों से हटा दूं क्या? एक बात ख्वाबों में बोला करता था अक्सर, इजाजत दो तो बता दूं क्या? और आसमान में क्या देखते हो चांद को जा कर तुम, आसमान में क्या देखते हो चांद को जा कर तुम कहो तो तुम्हें आईने में दिखा दूं क्या? मेरी किस्मत में तेरा प्यार ना सही, मैं तेरे दिए हुए दर्द के साथ भी अपनी जिंदगी गुजार सकता हूँ। ये पर्वत, ये वादियाँ, ये आसमान सभी सुन लेंगे तेरे नाम को, मैं इतनी जोर से तुझे पुकार सकता हूँ। और धीरे धीरे खत्म कर दूंगा हंसना बोलना और खुद को भी मैं, जिस तरह तू सोच भी नहीं सकती मैं उस तरह भी खुद को मार सकता हूँ। मैं रेलगाड़ी के तीसरे डब्बे में 7वीं खिड़की पर बैठकर बाहर झांकते हुए मेरे साथ चल रही उन दोनों पटरियों को बहुत देर से ताक रहा था। और वो चांद जिसने पूरे सफ़र में मेरे साथ छुपन छुपाई का खेल खेला, कभी बादलों के पीछे छिप रहा था, कभी उन्हीं के पीछे से झांक रहा था। देखते ही देखते मैं उस सोच की इतनी गहराई में उतर चुका था कि अब वो दो पटरियां मुझे साथ चल रहे दो हमसफ़र की तरह लग रही थी, और उनकी ज़िंदगी भी ज़िंदगी के पूरे एक सफ़र की तरह लग रही थी। जिस सफ़र में उन्होंने साथ जीने मरने की कस्में खाई हों, कभी अलग ना होने के वादे किए हों, और जो कभी अलग होने का ख्याल भी मन में आया तो अचानक याद आए कि इतनी बड़ी रेलगाड़ी हमारे अलग होने से पलट जाएगी और साथ ही बर्बाद होंगी उसमें बैठी कई ज़िंदगियाँ। तो यानी कि कई ज़िंदगियों को, कई जिम्मेदारियों को अपने कंधे पर उठाकर एक साथ चल रहे उन दो हमसफ़र के ही एक फ़ैसले पर टिकी है कई लोगों की ज़िंदगियाँ। जैसे जैसे मेरा सफ़र बीत रहा था, मेरी सोच भी उतनी ही गहराई पकड़ रही थी। ये ख्यालों की ज़िंदगी एक अजगर बनकर मुझे और कस के जकड़ रही थी। मैंने उन पटरियों को धूप में जलते देखा, पत्थरों में पलते देखा, मुश्किलों से निकलते देखा, कभी कभी फिसलते देखा, मगर मजाल है कि एक दूजे से अलग होने का नाम भी ज़ुबान पर आए। जैसे जैसे गाड़ी अलग अलग जंक्शन पर रुक रही थी, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इस सफ़र को मैं इतनी गहराई से इसलिए भी जी रहा था क्योंकि इस सफ़र को मुझे भुलाना नहीं था। धीरे धीरे करके उन दो पटरियों ने ज़िंदगी की जाने कितनी ही मुश्किलों को, कितनी ही मंजिलों को एक साथ पार किया। मंजिल तक पहुंचने से पहले तक एक दूसरे से बेहद प्यार किया। पर अचानक से मेरी नज़र एक तीसरी पटरी पर पड़ती है जो बहुत देर से उन दोनों पर घात लगाए बैठी है। पास आती है, बहलाती है, पूछती है क्यों नाराज़ है तू, क्या दिल पर कोई बात लगाए बैठी है। ज़रा सी नाराज़गी को मानो एक सहारा सा मिल जाता है, डूबती हुई कश्ती को जैसे किनारा सा मिल जाता है, तो बस फिर उसी का हाथ पकड़कर उसी की राह को अपना माने ऐसे साथ चल देती है जैसे पीछे कुछ छूट ही नहीं रहा। इतनी सच्चाई से दोनों अपने अपने हमसफ़र को फिर वही वादे करते हैं जैसे पिछला कोई झूठ ही नहीं रहा। तो मैं क्या ये मान लूँ कि मोहब्बत का ये सफ़र जिसके साथ शुरू हुआ है ज़रूरी नहीं मंजिल उसी के साथ हासिल हो, या फिर ये मान लूँ कि इंसान मोहब्बत ही तब करे जब वो इतना काबिल हो कि उसकी मोहब्बत में इतना तो ज़ोर होना चाहिए कि पाँव में बंधी सारी ही जंजीरें पिघल जाएं। हम सफ़र ज़िंदगी भर एक ही रहे, मंजिलें बेशक लाखों बदल जाएं। आज दरवाज़ों को बंद करके खुद ही से कुछ सवालात करने हैं। अभी तो मैं बस बर्बाद हुआ हूँ, अभी बस से बदतर हालात करने हैं। क्यों पनाह दी है आंसुओं को आंखों में जो आस्तीन का सांप बनकर पल रही है। क्यों रास नहीं आ रही ये कामयाबी तुझे, ये शोहरत इतनी क्यों खल रही है। तू इन्हें किसी और ही दुनिया में छोड़कर आजा, यादें जो ये तेरे साथ चल रही हैं। तंग आ चुका हूँ अब भुलाना चाहता हूँ तुम्हें, इतना पर भुला नहीं पा रहा। खुद को तो सुला लेता हूँ बहला कर, रोज़ तेरी यादों को सुला नहीं पा रहा। मेरे पास बैठकर मुझे गले लगाकर किसी दिन मुझे मनाती क्यों नहीं है। तेरी खाई गई कस्में अगर इतनी ही झूठी हैं तो ये मौत कमबख्त आती क्यों नहीं।
जो भी होगा तुम्हारे साथ, क्या तुम्हारा इतना ख्याल होगा उसे? तुम्हारे साथ रहने की खुशी या तुम्हें छोड़ देने पर मलाल होगा उसे? तुम्हें नहीं पता, तुम्हें पाने के लिए अब तक न जाने कितने रंग की चादरें दरगाह पर चढ़ चुकी हैं। एक दिन में 75 कष्ट तुम्हारे नाम के लगाता हूँ, इस सब की तो जैसे आदत पड़ चुकी है। मुझे अच्छी तरह पता है तुम्हारा वापस आना नामुमकिन है, मगर तब भी दिल इंतज़ार में रहेगा। इन 4 दीवारियों में तो अब दम सा घुटता है, ये बंदा अब सिर्फ तुम्हारे प्यार में रहेगा। तुम्हारा साथ नहीं लिखा किस्मत में तो ये फूटी कौड़ी की भी तकदीर नहीं है। हर जगह से तुम्हें हटा चुका हूँ, अब मेरे बटुए में भी तुम्हारी तस्वीर नहीं है। अब तो ऐसा लगता है एक दिन तुम्हारी मोहब्बत में बिक जाऊंगा मैं। चांद को कभी मोहब्बत से देखना, उसी में ही दिख जाऊंगा मैं। तुम जिंदगी भर खुद को पढ़ना और देखना मशहूर होते हुए। तुम्हारे इस दिए दर्द पर महरम लाखों नज़में लिख जाऊंगा मैं। बहुत शुक्रिया। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो नजरें मेरा रास्ता देखा करती थी, मुझे ही देखकर जीती मरती थी, आज वही नजरें किसी और की नजरों में देखकर प्यार का इजहार कर रही हैं। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो जिस्म मेरी बाहों में आने को तरसता था, मेरे जरा से डांट देने पर उसकी आंखों से बादल सा बरसता था, आज वही जिस्म किसी और की बाहों में है और आज भी मैं उसे भूला नहीं हूं, क्योंकि आज भी वो चेहरा मेरी निगाहों में है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो आवाज मुझे जगाने, हंसाने और मनाने के लिए निकलती थी, हाँ मुझे ये भी याद है कि तुम ही मुझे मनाती थी, चाहे मेरी गलती थी। आज वही आवाज किसी और को सताने के लिए निकलती है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जिन पलकों का सवेरा तब तक नहीं होता था जब तक वो हमारा दीदार ना करती थी। कहीं उसकी जरा सी नादानियों से तंग आकर मैं उसे छोड़ ना दूं, इस बात को लेकर हर पल डरती थी। आज उसकी हर सुबह की वजह सूरज की कुछ किरणें और किसी और शख्स का चेहरा बन गया है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी तुम मुझ में अपनी बाहें डालकर मेरी बाइक की पिछली सीट पर बैठा करती थी, मेरे कंधे पर तुम्हारा सर होता था और तेज हवाएं तुम्हारी जुल्फों को छूकर गुजरती थी, पर न जाने क्यों आज हवाओं की बजाय तुमने अपना रुख मोड़ लिया। तो क्या वो इश्क था? तेरे ऑनलाइन होने पर भी, तेरे जवाब ना देने पर ये समझ के मैं पल पल मर रहा था, कहीं तो किसी और की तो नहीं होने जा रही थी, इस बात को लेकर हर पल डर रहा था। ये इश्क ही तो था। अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, आंखें किसी और से मिलने से पहले ही पीछे हटती हैं। खुदा तुझे भी एक दिन ऐसा दिखाए, क्योंकि तुझे भी तो पता चले कि भीगे हुए तकिए पर रात कैसे कटती है। कैसे छुप छुप कर रोया जाता है, कैसे पलकों के साथ साथ हाथों को भी भिगोया जाता है। तुझसे इतना प्यार करते हुए भी तुझे तड़पाने के बारे में सोचकर आंखें भर तो आती हैं, लेकिन मैं भी क्या करूं, जहां इतनी मोहब्बत होती है वहां हद से ज्यादा नफरत हो ही जाती है। बहुत प्यार है मुझे इस पोइट्री से भी और उससे भी, जिसके लिए है